So continue with the regulation of breathing. If you remember, last time we discussed about the respiratory center, which is divided into three parts. Now today we'll see the mechanism, how this breathing is regulated, what is the mechanism of regulation of breathing. This is given in the form of flowchart. In your book they have written in the form of paragraph. Now inspiration, when we inspire, when we take the air into the lungs, when we inspire the gas into the lungs, lung expand to a critical point, एक limit तक हवा lungs में जाती है, lungs को जितना expand होना है, lungs उतना expand होता है, after reaching to a critical point, stretch receptor, lungs में stretch receptor होते हैं, जो stretching के वजह से stimulate हो जाते हैं, activate हो जाते हैं, stretch receptor stimulates, जब हमारे lungs में एक sufficient amount में air पहुंचती है और lungs expand होता है, तो ये stretch receptor stimulate होगा and this stimulated stretch receptor gives a signal to the expiratory center. It gives a signal to the expiratory center through the vagus nerve. Vagus nerve is one of the cranial nerve. Vagus nerve के through impulse signal हमारे expiratory center तक जाता है. Now, due to this impulse, inhibitory impulse to inspiratory center. Now, expiratory center जो है, वो inspiratory center को inhibitory impulse भेजता है, यानि उस mechanism को inhibit करने का signal देता है. Expiratory center, inspiratory center को inhibit करने का command देता है, impulse देता है. As a result, inspiratory muscles relax. Inspiratory muscle के contraction के वजह से inspiration हुआ था, maximum हवा अंदर गई थी, अब ये muscles relax हो जाएंगी और relax होने की वजह से expiration start हो जाएगा, यानी exhaling, lungs में से हवा का बाहर आना start हो जाएगा, lungs में से हवा बाहर निकलेगी, air leaves the lungs, जो lungs में air थी वो बाहर आएगी, lungs deflated, अब हमारे lungs जो पहले expand हुए थे, अब वो deflate हो जाएंगे, means narrow हो जाएंगे, constrict हो जाएंगे, and stretch receptor no longer stimulated. Stretch receptor को जो पहले command मिला था, जो mechanism start हुआ था, अब वो mechanism खत्म हो जाएगा, यानि stretch receptor के पास जो signal था, वो signal खत्म हो जाएगा, and from this point onwards, new inspiration, अब यहां से नया inspiration start होगा, तो this mechanism is repeated again and again, यहां से ये mechanism repeat होता है. Now, this entire mechanism of inspiration and expiration, ये जो repeated mechanism है, inspiration और expiration का, this mechanism, this event is called as hearing Brewer reflex. It is called as hearing Brewer reflex. Now, this hearing Brewer reflex, it is responsible for controlling the depth and rhythm of respiration. कितना डीप हम रेस्पायर करते हैं और रेस्पिरेशन की क्या स्पीड होगी, दिस इज कंट्रोल्ड बाय दिस मैकेनिज्म, एंड आल्सो दिस हियरिंग ब्रूवर रिफ्लेक्स इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रिवेंटिंग द लंग्स फ्रॉम इन्फ्लेटिंग टू पॉइंट ऑफ बर्स्टिंग, यानी हमारे लंग्स में इतनी हवा नहीं भर जाए, इतनी एक्सपांड लंग्स, इतना एक्सपांड ना हो जाए कि हमारा लंग्स ही बर्स्ट हो जाए, तो इस बर्स्टिंग पॉइंट तक पहुंचने से पहले, यानी जैसे ही स्ट्रेचिंग होती है लंग्स की, जैसे ही स्ट्रेच रिसेप्टर्स इंपल्स देते हैं, वहां से एक्सपिरेटरी सेंटर स्टिमुलेट होता है और इस फर्दर इंस्पिरेशन को स्टॉप कर दिया जाता है, यानी लंग्स को बर्स्ट होने से प्रिवेंट करने के लिए भी ये मैकेनिज्म रिस्पॉन्सिबल है. तो ये पूरा एक मैकेनिज्म आपकी बुक में दिया है. उसके बाद द सेकेंड पॉइंट विच इज गिवन हियर, नाउ रेस्पिरेटरी सेंटर, जिसके बारे में कल डिटेल में उसका स्ट्रक्चरल डिटेल हमने पढ़ा था, विच इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट. नाउ दिस एक्सपिरेटरी सेंटर इज आल्सो कनेक्टेड, दिस इज आल्सो कनेक्टेड टू सेरिब्रल कॉर्टेक्स. नाउ सेरिब्रल कॉर्टेक्स इज बेसिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर कंट्रोलिंग voluntary action. Cerebral cortex control voluntary action. Respiratory center mainly control involuntary action, और ये voluntary action को control करेगा, ये दोनों connected है. Now this cerebral cortex, which is responsible for controlling voluntary action, change pattern of breathing. It can change the pattern of breathing, यानि जरूरत के हिसाब से, सोच समझ के, हमारे डिसीजन से हम ब्रीदिंग के पैटर्न को चेंज कर सकते हैं. जरूरत पड़ने पर हम ज्यादा डीप रेस्पायर कर सकते हैं, जरूरत पड़ने पर हम थोड़ी देर के लिए अपनी सांस को रोक भी सकते हैं, एंड दिस मैकेनिज्म इज बेसिकली प्रोटेक्टिव.
Why it is protective example? कहीं पे बहुत बुरी स्मेल आ रही है, वहां से आप गुजर रहे हो, तो आप अपने रेस्पिरेशन को थोड़ी देर के लिए, नॉट नेसेसरी कि आप नाक पे हाथ रखो उसको बंद करो, आप सिंपली अपने रेस्पिरेशन को थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकेंड के लिए उसको रोक के वहां से फास्ट निकल जाते हैं. सो दिस इज अ प्रोटेक्टिव. इवन जब हम पानी के अंदर, आपने स्विमिंग पूल में आपने डाइव लगाई, तो ऐसे टाइम पे भी हम इंस्पायर नहीं करते हैं, लंग्स को हवा में जाने से रोकते हैं. कोई पोल्यूटेड एयर है, कहीं पे बहुत ज्यादा स्मोक है, तो वहां पे भी रेस्पिरेशन को हम वॉलेंटरिली कुछ देर के लिए कंट्रोल कर सकते हैं. सो बेसिकली इट इज प्रोटेक्टिव इन नेचर. दिस फंक्शन इज डन बाय सेरिब्रल कॉर्टेक्स विच इज कनेक्टेड टू रेस्पिरेटरी सेंटर. द सेकेंड थिंग, एबिलिटी टू स्टॉप ब्रीदिंग इज लिमिटेड. अब कितनी देर तक हम सांस को रोक सकते हैं उसकी भी लिमिट है ना, वो भी लिमिटेड है. ऐसा नहीं कि आप 10 मिनट तक 15 मिनट तक सांस को रोके रहें, नहीं. इट डिपेंड्स अपॉन द बिल्डिंग ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द ब्लड. हमारे ब्लड में अगर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा इंक्रीज होने लगे तो मजबूरन हमें सांस छोड़ना पड़ेगा, मतलब रेस्पिरेशन स्टार्ट करना पड़ेगा. तो इट हैज अ लिमिट. एबिलिटी टू स्टॉप ब्रीदिंग इज लिमिटेड. एक लिमिट तक हम रोक सकते हैं. हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में, टिश्यू में CO2 का लेवल इंक्रीज होगा. अल्टीमेटली वी हैव टू स्टार्ट रेस्पिरेशन. चाहे वो प्रोटेक्टिव रहे या ना रहे, वी हैव टू स्टार्ट विद द रेस्पिरेशन. सो दिस इज द मैकेनिज्म हाउ द रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग इज कंट्रोल्ड. स्टार्टिंग विद द नेक्स्ट पार्ट. Now, apart from the normal respiratory movement, now the next part is some different modified respiratory movement which is given in your book. This is 8.5. Now, some different respiratory movement, normal से हट के जो respiratory movement होता है, normal respiration तो हम करते ही हैं, उसको कैसे control किया जाता है वो अभी just हमने देखा. Now, some different respiratory movement, apart from normal movement, sometime it helps in showing expression. Emotional expression or different type of expression we can show with the help of different type of respiratory movement. Example, एक लंबी सांस लेना, जैसे एक relaxation में, जैसे एक लंबी सांस लेके हम एक expression show कर सकते हैं. That is a modified respiratory movement. Even in the case of fear, in the case of anger, हम जल्दी जल्दी सांस लेते हैं और एक एक्सप्रेशन, इट इज अ टाइप ऑफ एक्सप्रेशन वी कैन शो विद द हेल्प ऑफ रेस्पिरेशन. इट इज अ मॉडिफाइड रेस्पिरेटरी मूवमेंट एंड इट कैन ऑल्सो बी यूज्ड इन क्लियरिंग एयर पैसेज. कभी कभी एयर पैसेज में म्यूकस या कोई पार्टिकल्स ट्रैप हो जाते हैं, तो विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी मूवमेंट वी कैन क्लियर द एयर पैसेज. वी कैन क्लियर द एयर पैसेज. ओके, फॉर डिफरेंट टाइप, दिस टाइप ऑफ मूवमेंट वी कैन यूज टू क्लियर द एयर पैसेज. Now the next part is, it may be this type of movement, it may be reflex, वो या तो reflex action होगा, or it is initiated involuntarily. It is initiated involuntary, वो involuntary movement भी हो सकता है या reflex action भी हो सकता है. Few examples are given, like yawning and coughing and yawning are the example of modified respiratory movement which is involuntary in nature. So this is all about the modified respiratory movement. Now the next point is some disorders of respiratory system. In the respiratory system, 8 different disorders are given in your book, starting with the different type of disorders. This is the name of the disorder, the symptoms are given, causes are given, and the treatment is given. In short, every disorder is given in your book. This is given in the form of table in your textbook. I am going to explain here, starting with the first one, emphysema. Emphysema is the very common disorder which is seen and which is related with the respiratory system. इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं? ब्रेकडाउन ऑफ अल्वियोलाई, डैमेज टू द अल्वियोलाई. एम्फाइसिमा में अल्वियोलाई का डैमेज होना, विच रिजल्ट्स इन शॉर्टनेस ऑफ द ब्रीथ. हमारी जो ब्रीथ होगी वो शॉर्ट हो जाएगी. ब्रीथ के शॉर्ट होने का मतलब ये है कि आपने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि एक नॉर्मल इंसान जो है वो एक मिनट में, एक एडल्ट, आई एम टॉकिंग अबाउट द एडल्ट पर्सन एट रेस्ट, एक मिनट में 12 टाइम अगर रेस्पायर करता है, 12 टाइम ब्रीथ करता है, तो अगर उसकी ब्रीथ की डेप्थ जो है वो शॉर्ट हो जाएगी, तो उसका रेट ऑफ ब्रीदिंग जो है वो इंक्रीज हो जाएगा. रेट ऑफ ब्रीदिंग इंक्रीज होगा, यानी एक मिनट में इंस्टेड ऑफ ब्रीदिंग 12 टाइम द पर्सन मे ब्रीद टू 20 to 30 टाइम्स. तो रेट ऑफ ब्रीदिंग विल इंक्रीज इफ ब्रीथ बिकम्स अ शॉर्ट. ये इसके सिम्टम्स है. कॉजेस क्या है? स्मोकिंग, विच इज अ वेरी कॉमन कॉज.
and sometime it may be due to air pollution. Different type of pollutants are present in the air which is responsible for causing emphysema. Treatment is obviously the person has to quit smoking stop karna hai, avoid polluted air. Agar wo continuous kisi pollution ke touch mein aa raha hai, encounter ho raha hai, so the person has to avoid such type of pollution and administering oxygen. Agar critical case hai to aise case mein person ko oxygen, us sufferer ko, those who are suffering from the disease, usko oxygen provide karna is very useful and very helpful. So this is the treatment for emphysema. Now starting with the second disease, chronic bronchitis. Now bronchitis, remember bronchitis, ब्रोंकस इज अ पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम. हमारा ट्रकिया जो होता है वो स्प्लिट होके दो पार्ट में, दो पाइप में डिवाइड होता है, कॉल्ड एज ब्रोंकस. उसको हम प्लूरल में ब्रोंकाई कहते हैं. वो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी ब्रोंकाई के फॉर्म में हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रेजेंट है. तो ब्रोंकस में होने वाला इन्फ्लेमेशन, itis stands for inflammation, bronchus mein hone wala inflammation is called as bronchitis. Chronic word jo add kiya hai, chronic matlab ye long term process hai, ye slow process hai, dheere dheere ye disease us individual ko hui hai aur dheere dheere wo disease severe hoti jayegi. Achanak hone wali disease ko hum acute condition kehte hain. क्रोनिक जो है ये स्लो प्रोसेस में डिजीज होती है, लॉन्ग टर्म चलती है. तो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस इसके सिम्टम्स क्या हैं? कफिंग, स्लोली पहले थोड़ा कफ रहेगा, धीरे धीरे सीवियर होता जाएगा, एक्सट्रीम कंडीशन तक पहुंच जाएगा. शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, जिसका मतलब मैंने यहां पे आपको बताया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ कैन बी ऑब्जर्व इन द केस ऑफ क्रोनिक ब्रोंकाइटिस ऑल्सो. ये क्यों होता है? रीजन द कॉजेज आर सेम, स्मोकिंग की वजह से हो सकता है, ये एयर पोल्यूशन की वजह से होता है. अगर स्मोकिंग की वजह से हो रहा है तो पर्सन हैज टू क्विट स्मोकिंग, अवॉइड पोल्यूटेड एयर. अगर पोल्यूशन की वजह से हो रहा है, मूव टू वार्म एंड ड्राई क्लाइमेट. समटाइम अगर पॉसिबल है वो पर्सन ऐसे क्लाइमेट में चला जाए जो थोड़ा वार्म है या ड्राई है, तो ऐसे कंडीशन में उसको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस से रिकवर करने में आसानी होती है, जल्दी होती है. सो दिस इज ऑल अबाउट द सेकेंड डिजीज. द थर्ड डिसऑर्डर गिवन इन योर बुक इज एक्यूट ब्रोंकाइटिस. ये ब्रोंकाइटिस का ही फॉर्म है मगर ये एक्यूट है, सडन ये प्रॉब्लम होता है, शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम में ये प्रॉब्लम होता है, कॉल्ड एज एक्यूट ब्रोंकाइटिस. इसमें क्या होगा? इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकाई. ब्रोंकाई मैंने अभी आपको बताया, ब्रोंकाई इस जो ट्रकिया के आगे का पाइप है उसे ब्रोंकाई कहते हैं. उसमें इन्फ्लेमेशन होगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ और येलो म्यूकस, यानी कफ के साथ थिक येलो म्यूकस, जिसे स्प्यूटम या फेलगम भी कह सकते हैं, वो बाहर आएगा. एंड दिस इज क्रोनिक, सॉरी एक्यूट ब्रोंकाइटिस इज ड्यू टू वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन. वो या तो वायरस की वजह से या तो बैक्टीरिया की वजह से ये प्रॉब्लम होता है. अगर बैक्टीरिया की वजह से प्रॉब्लम हुआ है तो एंटीबायोटिक इज वेरी इफेक्टिव. अगर बैक्टीरिया की वजह से प्रॉब्लम है तो एंटीबायोटिक से उसको रिलीफ मिल सकती है. और अगर कफिंग ज्यादा हो रही है तो ऑब्वियसली कफिंग ज्यादा या कम वो तो होगी ही, उसको कफ मेडिसिन, कफ सीरप दे सकते हैं और वेपराइजेशन समटाइम इज वेरी हेल्पफुल. ओके, नाउ द फोर्थ डिसऑर्डर गिवन इन योर बुक इज साइनसिस. साइनसिस इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ साइनस. ये साइनस में होने वाला इन्फ्लेमेशन है. इसमें म्यूकस डिस्चार्ज होता है बहुत ज्यादा या कंटिन्यूस म्यूकस का डिस्चार्ज होना. ये म्यूकस थोड़ा बहुत ज्यादा थिक नहीं होगा, मीडियम कंसिस्टेंसी का होगा, म्यूकस का डिस्चार्ज होना. वायरस और बैक्टीरिया की वजह से ये प्रॉब्लम होता है. अगर बैक्टीरिया की वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है तो ऐसे में एंटीबायोटिक अगेन इज वेरी इफेक्टिव. और इसमें कफिंग होगी तो कफ मेडिसिन आर गिवन. वॉइस रेस्ट इन द सेंस ज्यादा बोलने का नहीं, थोड़ा कम बोलना कुछ दिन तक, तो इसको वॉइस रेस्ट कहते हैं, जिससे रिकवरी हो सकती है. अवॉइड स्मोक, किसी भी तरह का स्मोक, चाहे वो स्मोकिंग है या पोल्यूशन से जाने वाला स्मोक है या किसी भी तरह के स्मोक के एनकाउंटर में पर्सन आ रहा है, तो स्मोक से अगर बचेगा तो उसको साइनसिस से रिकवर होने में जल्दी होगी, आसानी होगी. सो दीज आर दी फोर डिजीजेस गिवन इन योर बुक. चार डिजीज और है जो नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको शो कर रहा हूं. Now in the common disorders of respiratory system, the fifth disorder given in your book is laryngitis. The laryngitis
is the name of the disorder. Symptoms are inflammation of larynx. Inflammation of larynx. Larynx may also be called as sound box or Adam's apple. Usme inflammation hota hai. Vocal cord mein inflammation hota hai. Larynx ke andar aise dono side pe lage huye vocal cords hote hain, which helps in sound production. Usme inflammation ho sakta hai. Sore throat is a very common symptom. And hoarseness in voice. Voice jo hoti wo thodi crack hoke thodi broad moti awaaz nikalti hai. Hoarseness of voice. These are the symptoms of laryngitis. The causes for laryngitis, it may be because of virus or bacterial infection. Ya to virus ya to bacteria ki infection ki wajah se hota hai. Agar bacteria ki infection ki wajah se hua hai, to antibiotics are very effective. Usme cough medicines dete hain. Voice rest and avoid different type of smoke. Chahe wo smoking ka smoke ho, ya pollution ki wajah se milne wala smoke ho, isko avoid karna hai. These are the treatment for laryngitis. Now the next part is pneumonia. Among all the respiratory disease which we have discussed so far, this one is comparatively severe. Pneumonia is the inflammation of lungs. It is the inflammation in the lungs. Lungs mein hone wala inflammation hota hai. Ye mild se leke severe tak ho sakta hai. Severe condition sometime may be threatening, jisme hamare lungs ke bahar jo pleural membrane hai, usme fluid fill ho jata hai, aur kai baar usko aspirate karke nikalna bhi padta hai. By the way, to it is the inflammation of lungs. Isme coughing is a very common symptom. Fever aata hai isme. Shortness of breath. Shortness of breath is a very common and prominent symptom of pneumonia. इंसान जल्दी जल्दी सांस लेने लगेगा, उसकी जो रेट ऑफ रेस्पिरेशन है, रेट ऑफ ब्रीदिंग है, वो इंक्रीज हो जाएगी. वो ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर पाएगा, थोड़ी सी एक्टिविटी में वो एकदम हांफने लगेगा. ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी करना उसके लिए पॉसिबल नहीं होगा. इसमें चिल्स, ठंडी लगती है, स्वेटिंग होती है, चेस्ट पेन ओके, स्टैबिंग और टीजिंग चेस्ट पेन होता है. पर्टिकुलर एक ही पॉइंट पे या अलग अलग पॉइंट पे हो सकता है. तो चेस्ट पेन इज द सिम्टम ऑफ निमोनिया. समटाइम इन द सीवियर कंडीशन पर्सन मे ऑब्जर्व द ब्लड इन द म्यूकस. जब उसे खांसी आती है तो खांसी के साथ म्यूकस का निकलना. इनिशियल स्टेज में सिर्फ प्योर म्यूकस रहता है, लेकिन बाद में म्यूकस के साथ कुछ ब्लड स्पॉट्स भी देखे जा सकते हैं. So these all are the symptoms for pneumonia. Now as far as causes of pneumonia is concerned, in your book they have given only 2 points, bacteria or virus. No doubt, bacteria or virus se pneumonia hota hai. Okay, but apart from bacteria and virus, several other factors may also responsible for causing pneumonia. Like sometime it may be due to physical or mechanical injury, physical or mechanical reason for pneumonia. चेस्ट में होने वाली इंजरी से भी, फिजिकल इंजरी या एक्सीडेंट से भी निमोनिया हो सकता है. या केमिकल एक्सपोजर, कोई पर्टिकुलर केमिकल आपके लंग्स में जा रहा है, कोई गैस हम कंटिन्यूअस इनहेल कर रहे हैं, तो उसके वजह से भी निमोनिया हो सकता है. या अगर लॉन्ग टर्म उसको कफ एंड कोल्ड का प्रॉब्लम रहता है, तो वो कंडीशन भी निमोनिया में कन्वर्ट हो सकती है. सो सेवरल रीजंस आर देयर फॉर निमोनिया. इसका ट्रीटमेंट क्या है? देखो, इसमें इमीडिएट फिजिकल फिजिशियन से कंसल्ट करना है, क्योंकि ये कंडीशन का ट्रीटमेंट करना जरूरी है. तो कंसल्ट फिजिशियन. अगर बैक्टीरिया के वजह से हुआ है तो ऑब्वियसली एंटीबायोटिक्स आर इफेक्टिव. इसमें कफ मेडिसिंस देते हैं. और स्टे वार्म, यहां पे एक पॉइंट दिया है, मतलब ज्यादा गीला रहना या ज्यादा ठंडी जगह पे रहना, उससे प्रॉब्लम हो सकता है. तो वार्म रहने से थोड़ी रिकवरी फास्ट होगी. ओके, द नेक्स्ट कंडीशन गिवन, द नेक्स्ट डिसऑर्डर गिवन इन योर बुक इज अस्थमा, विच इज अगेन अ कंपैटिबली सीवियर कंडीशन एज फार एज रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर इज कंसर्न. अस्थमा में क्या होता है? देखो बच्चों, अस्थमा बेसिकली इज अ प्रॉब्लम रिलेटेड विद द ब्रीदिंग. मतलब इंसान आसानी से उस ईज के साथ वो रेस्पायर या ब्रीद नहीं कर सकता जैसा एक नॉर्मल इंसान ब्रीद करता है. उसको फोर्सफुली इंस्पायर करना पड़ता है, फोर्सफुली रेस्पायर करना पड़ता है, प्रेशर लगा के उसे थोड़ी सांस लेनी पड़ती है. इसमें क्या होता है? कंस्ट्रिक्शन ऑफ ब्रोंकियोल्स और फॉर्मेशन ऑफ म्यूकस इन द ब्रोंकियोल्स. हमारे जो ब्रोंकस हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी ब्रोंकस, उसके बाद जो ब्रांचेस हैं, दे आर कॉल्ड एज ब्रोंकियोल्स.
वापिस से रेस्पिरेटरी सिस्टम में यू हैव स्टडीड, ये ट्रकिया है, उसके बाद प्राइमरी ब्रोंकाई, सेकेंडरी टर्शरी ब्रोंकाई एंड देन ब्रोंकियोल्स. ब्रोंकियोल्स का कंस्ट्रिक्शन होगा, ब्रोंकियोल्स के कंस्ट्रिक्शन मतलब जो उसके अंदर का ल्यूमेन है वो नैरो हो जाएगा, एयर का जो पैसेज है, एयर का जो पैसेज है वो नैरो हो जाएगा. जितनी हवा आसानी से पास हो सकती थी अब उतनी हवा आसानी से पास नहीं होगी. तो ब्रोंकियोल्स का कंस्ट्रिक्ट होना इज वन थिंग एंड द फॉर्मेशन ऑफ म्यूकस इन द ब्रोंकियोल्स. एक तो ब्रोंकियोल नैरो हो जाएगा और जो पैसेज बचा है, नॉर्मल ब्रोंकियोल अगर इतना था वो नैरो होके इतना हो गया, अंदर जो पैसेज बचा है उसमें भी म्यूकस डेवलप होगा और म्यूकस के डेवलप होने की वजह से वो पैसेज और भी ज्यादा नैरो होगा या एक्सट्रीम कंडीशन में वो पैसेज पूरा चौकअप हो सकता है, ब्लॉक भी हो सकता है. ओके, सो दैट इज वॉट हैपन इन द केस ऑफ अस्थमा. नाउ पीरियोडिक वीजिंग, अभी अस्थमा जिनको ये प्रॉब्लम होता है वो कंटिन्यूअस प्रॉब्लम नहीं होता है, इसके अटैक्स मतलब इसका पीरियोडिक ड्यूरेशन होता है कि कुछ ड्यूरेशन के लिए पेशेंट नॉर्मल है और कुछ ड्यूरेशन में उसके उसको उसका प्रॉब्लम इंक्रीज हो जाता है. तो पीरियोडिक वीजिंग मतलब रह रहे के कुछ ड्यूरेशन के बाद जब उसका प्रॉब्लम सीवियर होगा तो पर्सन के अंदर वीजिंग साउंड, एक घड़घड़ाहट सी आवाज रेस्पिरेशन के टाइम सुनाई देगी. मतलब जब एक नॉर्मल इंसान, हम नॉर्मल है, हम रेस्पायर करते हैं, इंस्पिरेशन करते हैं, एक्सपिरेशन करते हैं, इनहेल और एक्सहेल करते हैं, ऐसे टाइम पे कोई साउंड नहीं आता है. लेकिन जिनको अस्थमा है अगर उनके करीब जाके आप ब्रीदिंग को सुनेंगे ना तो यू आर एबल टू फाइंड आउट अ टाइप ऑफ वीजिंग साउंड. ऐसा एक घड़घड़ाहट सी आवाज आएगी हवा अंदर जाते हुए और बाहर आते हुए. ये बच्चों में भी कई बार ऑब्जर्व किया जाता है, बड़ों में भी होता है. ओके, बच्चों में कई बार ना वीजिंग साउंड के साथ साथ उनका ये जो पॉइंट है स्टर्नम के ऊपर वाला, ये जो कॉलर बोन के बीच वाला ये पॉइंट है, यहां पे एक डिप्रेशन, एक पिट क्रिएट होता है. जब वो इंस्पायर करते तो यहां पर एक खड्डा सा बन जाता है और एक वीजिंग साउंड आता है. सो दैट इज अ सिम्टम ऑफ अस्थमा. ओके, पीरियोडिक वीजिंग, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, नॉर्मल तरीके से वो ब्रीद नहीं कर पाएगा. मैंने पहले ही कहा कि इसमें फोर्सफुली रेस्पिरेशन करना पड़ता है, थोड़ा ज्यादा प्रेशर, ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस सिम्टम्स रिलेटेड टू अस्थमा. नाउ अस्थमा बेसिकली स्टार्ट्स फ्रॉम एलर्जी. ये एलर्जी इसका कॉज है, मेन कॉज एलर्जी. अस्थमा इज अ टाइप ऑफ, यू कैन से इट इज द सिम्टम ऑफ एलर्जी, वो एलर्जी का एक सिम्टम है. अभी एलर्जी अलग अलग चीजों से हो सकती, जितने भी अस्थमा पेशेंट हैं सबके लिए जरूरी नहीं है कि उनको सेम चीजों से ही एलर्जी हो. सबके लिए एलर्जन्स, एलर्जन्स मतलब एलर्जी कॉजिंग एजेंट, ये अलग अलग होंगे. जैसे कुछ ऐसे इंडिविजुअल हैं जिनको पोलन से एलर्जी है, पोलन ग्रेन से एलर्जी है. अगर वो पोलन ग्रेन गार्डन में घूम रहे हैं, पोलन ग्रेन से एनकाउंटर हो रहा है उनका, तो ऐसे में उनको अस्थमा अटैक इंक्रीज हो जाएगा, अस्थमा का प्रॉब्लम इंक्रीज हो जाएगा. या फिर बहुत से लोगों को स्मोक से एलर्जी है, बहुत से लोगों को परफ्यूम से एलर्जी है, अलग अलग लोगों को किसी ड्रग से एलर्जी है, किसी पर्टिकुलर केमिकल से एलर्जी है. तो अलग अलग एलर्जेंस, हर अस्थमा पेशेंट के लिए एलर्जेंस अलग अलग है. तो उस एलर्जेंस के सामने जब वो आते हैं तो उनका ये जो प्रॉब्लम है, ये जो सिम्टम है, वो इंक्रीज हो जाता है. तो एलर्जी इज द मेन कॉजिंग ऑफ द अस्थमा, मेन कॉज ऑफ द अस्थमा. नाउ ट्रीटमेंट क्या है? ट्रीटमेंट में अवॉइड इरिटेंट, वन पॉइंट इज गिवन, अवॉइड जिस मतलब जो एलर्जन है, जो एलर्जी कॉजिंग एजेंट है जिसके वजह से ये प्रॉब्लम होता है, अगर उस अस्थमा के पेशेंट को पता है कि इस चीज के सामने जाने से उसका प्रॉब्लम सीवियर हो जाएगा तो उसे अवॉइड करना ही बेहतर है, उसे अवॉइड करना ही बेहतर है. मतलब उसको अवॉइड करना है, उसके सामने नहीं जाना है, उसके सामने एनकाउंटर नहीं होना है उसका. ओके, अभी अवॉइड इरिटेंट, जैसे अगर किसी को पोलन ग्रेन से एलर्जी है तो वो ऐसी जगह पे ना जाए, गार्डन में या ऐसी जगह पे ना जाए जहां पे पोलन ग्रेन से उसका एनकाउंटर हो. यूज ऑफ इनहेलेंट्स, इनहेलेंट्स जो है, यू माइट हैव सीन डिफरेंट अस्थमा पेशेंट, दे यूज डिफरेंट टाइप ऑफ इनहेलर्स.
they use different type of inhalers. उनके पास particular type के inhalers होते जिसमें अलग अलग medicines available है. दुनिया भर की अलग अलग type की medicines है. asthma patient, doctor, physician उसको recommend करते हैं. okay, acetylene है, butacod है, अलग अलग type के medicines है जो inhalers में लगा के उसको inhale किया जाता है. You might have seen the person taking inhalers जिनको asthma का problem है, क्योंकि attack कभी भी किसी भी जगह पर severe हो जाएगा. रास्ता चल रहे हैं, उनका problem severe हो गया, तो obviously they have to take the inhalers. उसको shake करते हैं दो बार, मुंह पे लगाते हैं और ऐसा एक जोर से puff लेते हैं, जिसके वजह से वो inhalers का जी अंदर जो केमिकल है वो केमिकल डायरेक्टली उनके लंग्स में जाता है. मेडिसिन खाते हैं तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जाती है, इनहेलर्स डायरेक्टली हमारे लंग्स में जाते हैं. मतलब जब उस केमिकल को वो इनहेल करते हैं तो वो इनहेलर उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम से मतलब फैरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स तक पहुंच जाते हैं जहां पे ये प्रॉब्लम था. तो इनहेलर्स यूज करने से बहुत सडन इफेक्ट सामने आता है. इनहेलर्स जो होते हैं वो बेसिकली ब्रोंको डायलेटर्स होते हैं. ब्रोंको डायलेटर्स, ब्रोंको डायलेटर इन द सेंस कि जो ब्रोंकस की मसल्स हैं उनको थोड़ा डिलेट कर देंगे, लूज कर देंगे. क्योंकि प्रॉब्लम में क्या हुआ था कि ब्रोंकस का कंस्ट्रिक्शन हुआ था, ब्रोंकस की मसल ना नैरो हो गई थी, कंस्ट्रिक्ट हो गई थी. और ये इनहेलर्स जो होंगे वो ब्रोंको डायलेटर्स होंगे, यानी ब्रोंकस की मसल्स को लूज कर देंगे. जब ब्रोंकस की मसल लूज होगी तो अंदर का जो पैसेज है, जो ल्यूमेन है, वो ब्रॉड हो जाएगा और हवा जिस मुश्किल से आ जा रही थी अब वो कंपैरेटिवली थोड़ा आसानी से आएगी और जाएगी. तो अब इसका इफेक्ट जो होता है ना, इनहेलर्स का इफेक्ट बहुत जल्दी दिखाई देता है. फ्यू सेकेंड्स में इनहेलर्स का इफेक्ट सामने आता है और उस अस्थमा पेशेंट को थोड़ा रिलीफ फील होता है. ओके, नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज द लास्ट डिजीज, द लास्ट डिसऑर्डर गिवन इन योर बुक इज ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर. ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर मतलब जो इंसान जिस ऑक्यूपेशन में है, जिस प्रोफेशन में है, उस प्रोफेशन की वजह से उसको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर हो सकता है. अब अलग अलग लोग अलग अलग फील्ड में है, अलग अलग जगह पे. जैसे एक लेबर है, वो ऐसी साइट पे काम कर रहा है जहां पे बहुत ज्यादा डस्ट है, सीमेंट है और बहुत सारे डस्ट है, और दिन भर वो उसको इनहेल करता है, तो उसके वजह से उसके रेस्पिरेटरी सिस्टम में प्रॉब्लम हो सकता है. दो एग्जाम्पल आपकी बुक में दिए हैं, एक है सिलिकोसिस और एक है एस्बेस्टोसिस. दीज टू एग्जाम्पल्स आर गिवन इन योर बुक. सिलिकोसिस, ऐसी इंडस्ट्रीज जहां पे सिलिका पार्टिकल्स यूज किए जाते हैं पॉलिशिंग के लिए या डिफरेंट पर्पस के लिए सिलिका पार्टिकल्स यूज किए जाते हैं. तो जो वर्कर ऐसी इंडस्ट्री में काम करते हैं जहां पे सिलिका पार्टिकल्स यूज होते हैं, तो सिलिका पार्टिकल्स, ये सिलिका पार्टिकल्स को इनहेल करने की वजह से, लॉन्ग टर्म एक्सपोजर ऑफ सिलिका पार्टिकल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग सिलिकोसिस. ये इसका कॉज है ना, ये डिजीज का नाम है. इसी तरीके से दूसरी डिजीज है एस्बेस्टोसिस. एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस की शीट्स बनती हैं, एस्बेस्टोस पार्टिकल जो होते हैं उसको इनहेल करने की. अब ऐसे वर्कर जो एस्बेस्टोस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं जहां पे एस्बेस्टोस शीट्स बन रही हैं, वहां पे काम कर रहे हैं, तो कंटिन्यूअसली दे आर इनहेलिंग एस्बेस्टोस पार्टिकल. तो एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस के पार्टिकल, ये एस्बेस्टोस के पार्टिकल से अगर लॉन्ग टर्म एक्सपोजर होता है, यानी एक दो बार जाने से या कुछ दिन काम करने से नहीं, सालों साल अगर काम कर रहे हैं वो वर्कर्स जो है वो सिलिका पार्टिकल्स इनहेल कर रहे हैं या एस्बेस्टोस पार्टिकल इनहेल कर रहे हैं, तो उनको सिलिकोसिस या एस्बेस्टोसिस नाम के डिसऑर्डर हो सकते हैं. अब इसमें क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या है? सिम्टम्स है इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन, फाइब्रोसिस. उनके लंग्स में फाइब्रोसिस के चांसेस हैं. उनके लंग्स का जो नॉर्मल टिश्यू है वो टिश्यू डैमेज होता है, फाइब्रस टिश्यू वहां पे डेवलप होता है, फाइब्रोसिस के चांसेस हैं, या लंग डैमेज भी हो सकता है. बच्चों इसका ट्रीटमेंट क्या है? ट्रीटमेंट वेरी सिंपल, प्रोटेक्टिव. मतलब जो वर्कर उस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उनको प्रोटेक्टिव मास्क यूज करना है, यानी उस लेवल का, उस प्रिकॉशन के साथ मास्क यूज करना है कि वो पार्टिकल्स को वो इनहेल ना करें. और मास्क एंड गेयर्स ड्यूरिंग वर्क, दे हैव टू यूज डिफरेंट टाइप ऑफ डिवाइसेस जिसके वजह से वो सिलिका पार्टिकल्स या एस्बेस्टोस पार्टिकल उनके लंग्स में ना जाए. दैट इज द प्रिवेंटिव मेजर, और यू कैन से इट इज अ ट्रीटमेंट. इट इज नॉट अ ट्रीटमेंट, बेसिकली इट इज अ प्रिवेंटिव मेजर, यू कैन से. नाउ वन मोर थिंग, मेनी इंडस्ट्री और एज पर द गवर्नमेंट रूल कुछ जगहों पर लिमिट होती है कि एक पर्सन ऐसी इंडस्ट्री में इतने ड्यूरेशन से ज्यादा काम ना करे, क्योंकि अगर
पर्टिकुलर, जैसे 10 साल का ड्यूरेशन है, 10 साल से ज्यादा ड्यूरेशन तक अगर काम करेगा, सो देयर इज अ चांस ऑफ डेवलपिंग सच टाइप ऑफ डिसऑर्डर. सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंट टाइप ऑफ डिसऑर्डर्स गिवन इन योर बुक.